कफ और बलगम एक ऐसी समस्या है जिसमें खांसने, जुकाम होने और बार बार कफ निकलने की समस्या होती है। ऐसे में आदमी सांस लेने में दिक्कत महसूस करता है। सर्दियों में यह समस्या कुछ ज्यादा ही हो जाती है, इसलिए आज हम आपके लिए इस सर्दी में इस समस्या से बचने के उपाय लेके आए हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना है आपको बताते हैं। पेय पदार्थों का सेवन ज्यादा करना है। जी हाँ, बलगम वाली खांसी हो इसके लिए आराम पाने के लिए आप खूब पानी पिएं। ये उपाय किसी भी दवा से बेहतर रहता है। पानी और अन्य तरल पदार्थों का सेवन आपके शरीर से इन्फेक्शन को बाहर निकालकर बलगम वाली खांसी से राहत प्रदान करने में मदद करता है। इसके अलावा तरल पदार्थ के सेवन से आपका शरीर लंबे समय तक हाइड्रेट रहने के साथ साथ कफ को ढीला करने में मदद करता है और ढीला होने पर कफ को दूर करना आसान होता है। इसलिए दिन में भरपूर मात्रा में पानी लें। अब बात करूंगा नींबू की, तो आपको बता दूं आपने एंटीबायोटिक और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर नींबू को कफ दूर करने में मददगार समझा होगा। बलगम वाली खांसी को दूर करने के लिए गर्म पानी में 1 कप में नींबू की कुछ बूंदें निचोड़कर इसे घूंट घूंट करके पिएं। जल्द ठीक होने के लिए इस मिश्रण को नियमित आधार पर सेवन करें। अब बात करेंगे नमक के पानी से गरारे। जी हाँ, बलगम वाली खांसी के लिए एक और घरेलू उपाय नमक का पानी है। दिन में नियमित अंतराल के बाद नमक के पानी से गरारे करने से बलगम साफ होती है। खांसी होने पर गुनगुने पानी के 1 कप में 1 चम्मच नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिलाकर दिन में 3-4 बार गरारे करें। ऐसा करने से बलगम वाली खांसी में आराम मिलता है। चूरन हेल्थ टेक्स की रिपोर्ट।